वाह अल्लाह तेरे फैसलियां ते कुर्बान जावां, तू वाकया ही मालिक है। हाँ मेरे हाथ च अमरूद चेक करो जनाब, विसाख है ते कणक इधर जनाब मशीन साड़ी लगी हुई है ते ओहदे कुछ दाने ओहदे लैने आनू तुलींदे पे। तो जेड़ा हिस्सा हुंदा ना थ्रेशर दा, वो फिर मैनू भाई फोन किया भी लाया अपने ना बोरे। थ्रेशर साड़ी चली हुई है, है कणक साड़ी नहीं। हुण विसाख दे विच ना अमरूद किदां नहीं हुंदा। मैं गुजरिया ते ना अमरूद खलाई ते कीड़े बिल्कुल विच कोई नहीं, बिल्कुल बड़ा सोहना अमरूद। यानी कि जेड़ा किसी का नसीब है ना वो किदां भी नहीं जामना। वो एवें नहीं आते भाई दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम। अल्लाह पाक की कुदरत, बड़ी कुदरत, मनना पुस इस गल अगे ही मनते हैं तो बाद हुण भी मनो। हाँ जनाब बाग मिठियां दा, मिठे लगे हुए। थक गया यार, मोटरसाइकिल खिला रहा है उत्थे उस जगह ते। चेक करो यहाँ सीजन 2026 नू ना लेट हो गई है। विसाख गुजर गया तो ना कणक काफ़ी पे मीह की वजह तो ना अज कणक में को सारिया जमी गई। यानी निक्के निक्के गड्ढे लगते पर हालांकि फुल के ना इतों ताई आना काम आ फुल के ते हेठा बह गई है कणक। अल्लाह पाक दे निज़ाम हैं, मुड़ भी उस सोने ने खवाना सारिया नू। हर बंदा अपना काम करता होता, सिर्फ अपना करिए बोरे न पाइए तो चलिए। क्योंकि बड़ी सरप्राइज़ है, मेरा भाई जड़ा है वो काफ़ी टाइम बाद उस मैंने फ़ोन किया। उस आख्या भाई ना जल्दी जल्दी बाइक लैके आ, मैं ना अपने टाउन आया करा तो मैंने आके पिक कर ले जा। ये बंदे ने बड़ी खुशी, बड़ी एक्साइटमेंट होती है, बड़ी खुशी हुई है। मैं सुता उठा तो सरप्राइज़ मिले जनाब थ्रेशर साड़ी चली गई।